शाहरुख खान का ये हकला मीम इतना वायरल कैसे हुआ और इसकी शुरुआत कहां से हुई? वेल, रिवर्स इमेज सर्च करके मुझे पता चला कि सबसे पहले ये फोटो 18 फरवरी 2009 को फ्लिकर पर अपलोड की गई थी। फिर 2013 में पहली बार इस फोटो पर शाहरुख खान का फेस लगाकर फेसबुक पर अपलोड किया गया। लेकिन फिर अचानक से ये फोटो 12 साल बाद जुलाई 2025 में वायरल होना शुरू हुआ, जब एलिजेडली विराट कोहली के फैंस या सलमान खान के फैंस ने शाहरुख खान को ट्रोल करने के लिए उनके इंस्टा की कमेंट्स में दबा के यही स्टिकर डालने लगे, वो भी हकला कहते हुए। हकला आया शाहरुख खान के किरण वाले डायलॉग से, जिसके बाद शाहरुख की पब्लिक रिलेशन टीम ने इंस्टा से इस स्टिकर को डिलीट करवा दिया और ये हुआ आग में पेट्रोल डालने का काम। फिर तो लोगों ने डायरेक्ट ये वीडियो पोस्ट की, डॉट आर्ट से ये हकला मीम बनाकर कमेंट किया, यहाँ तक कि स्पॉटिफाई पर एक हकला सॉन्ग भी डाल दिया। मतलब